Right now with me is Miss Anshi Sharma. She's a casting director and she has worked in huge projects like a movie Animal, and she has also worked with the Badshah, Honey Singh, Meeka Paji and many more. So ma'am, very welcome to AF 24/7. Thank you so much. So very first question, how are you feeling about the energy of Marva Studios? Oh, it's amazing. Even I have done casting for Marva many times, like when I was kid, when I start casting. So I've done many TV ads here. But right now I feel, oh, that students are really good. I was looking for, good faces, like, oh, she's good. So, you know, I'm a casting director, so I feel like, oh, this face is good, I can cast somewhere. So energy is really good. I really appreciate. Yeah. That's great. Well, it's a fashion event. Yes. And you are looking stunning, I must say. Thank you so, so much. So what are you wearing today and from where you get inspired? For my outfit? Yeah. So this is designer outfit. And I like it because summer color, blue color. So I'm directly coming from my class. So I quick change because presentation is really important. So I'm wearing my favorite designer outfit. And it's, I guess, it's one-piece gown. And it's my favorite one. Simple, well, classy and decent. Okay, ma'am. So what aspect of this fashion design week are you most excited about? Of course, like I've seen many, you know, like fashion week, like my fashion week, times kabhi hota hai. But, you know, like I'm into acting, so mujhe fashion se zyada acting ka shauk hai, but fashion isn't me. So fashion sabke andar hota hai, aapko sirf pehchanne ki zarurat hai. So aapke andar bhi fashion hai, you know, but like aapko pata hona chahiye ki what special in me, कि मुझ में क्या खास है, मैं उसको कैसे fashion और style बना सकती हूँ. So that's your style, that's my style, that's so easy. Definitely. So ma'am, you have worked with great celebrities. Yes. So any standout experience you would like to share with the audience? Any off-screen funny moment? Yeah, the funny moment was like we were shooting with Kaka, abhi recently in December, January. So funny moment was like, हम जितने भी मॉडल्स होती है वो सब हील कैरी करती है. दैट्स अ गुड टिप फॉर यू बिकॉज आई टीच एक्टिंग एज वेल, आई ट्रेन्ड एक्टर्स. सो सब लोग पूरा हील में एकदम 6 inches हील, एंड वी वर शूटिंग ऑन लाइक पहाड़ों पर. सो एंड द जो पहाड़ वो एकदम ऐसा स्ट्रेट, एंड मॉडल्स रेडी है हील पहनकर, एंड दे वर लाइक व्हाट टू डू. इवन आई वॉज द वन. और मजाक ये हुआ कि हमारी एक मॉडल बीमार हो गई और उन्होंने मुझे कास्ट कर दिया. ऐसा बहुत बार होता है, मैं बहुत बार फंस जाती हूँ कि ओ यू ऑल्सो लुक लाइक, आई सेड आई एम नॉट अ मॉडल, प्लीज प्लीज प्लीज. और दे सेड ओके यू हैव टू डू दैट. तो द फनी मोमेंट वाज कि मुझे ही कास्ट कर लिया, और वो हील वाला कि वो यू नो जब भी आप पहाड़ पे शूट करने जाओ तो मेक श्योर आप फ्लैट साथ में कैरी करो. Definitely. हाथ में या अपने असिस्टेंट को दो और साथ में हील पकड़ो और तब जाके आप शूट करो, अदरवाइज टिंग टोंग. पैदल सब लड़कियां वॉक कर रही थी. शुक्र है सर्दी थी, अगर गर्मी होती तो क्या होता. आई कैन इमेजिन दैट हाउ डिफिकल्ट इट वुड बी. या सो फनी मोमेंट ऑलवेज लाइक मैं जब शूट पे होती हूँ तो मुझे ही कास्ट कर लिया जाता है, एंड आई एंजॉय इट. So ma'am, you are an acting trainer as well, as yes. you said. So any 5 points or tips you would like to share with the audience if they are interested in acting? Yes, of course. Sabse important audition ke liye jab bhi aap jao, you should be very, jaise hum audition hi lete hain, right? So you should be presentable for audition. और आजकल फेक ऑडिशंस बहुत होते हैं. yeah. तो उससे आपको बचना है. कैसे बचना है? आपको गूगल पे चेक करना है, उनकी प्रोफाइल चेक करनी है. कोई आपसे पैसे तो नहीं चार्ज कर रहा ऑडिशन के लिए? जहाँ पे आपसे ऑडिशन के लिए पैसे चार्ज करते हैं वो जगह गलत है. See, that's very important to know. Right. कि जहाँ भी आपको, if someone is asking for money and asking you to shoot, तो मना कर दीजिए. बिकॉज दैट्स एज मैम सेड कम्प्लीटली फेक. जैसे आप मुझे इंस्टाग्राम पर लोग मुझे पिक्चर्स भेजते रहते हैं, फोटोज भेजते रहते हैं. सो आई ऑलवेज वॉन्ट कि पहले आपको पता होना चाहिए कि कास्टिंग किस चीज़ के लिए है, आपको क्या भेजना है, कौन सी पिक्चर्स भेजनी है. आप अपनी इंस्टाग्राम की रील भेज दोगे और कास्टिंग डायरेक्टर्स को परेशान करोगे तो आप कभी सिलेक्ट नहीं होगे. और आपको बहुत प्रेजेंटेबल रहना है जब आप ऑडिशन दे रहे हो. और ऑडिशन से पहले आपको बेस्ट पिक्चर्स का, ज़रूरी नहीं है कि आपको पोर्टफोलियो चाहिए या पोर्टफोलियो के लोग पैसे मांगते हैं, ज़रूरी नहीं है. आप फ़ोन से ही अच्छे पिक्चर्स, 5 pictures, 1 close-up, 1 mid,
प्रेजेंटेबल जिसमें आपका स्टाइल अच्छा हो, यहाँ पर आपका फैशन आता है राइट, और ज़्यादा मेकअप ना हो, ठीक है, आपका पोज अच्छा हो, आपके एक्सप्रेशंस अच्छे हो, बस इतना ही चाहिए. और ऑडिशन पे जब भी आप जाओ कॉन्फिडेंस के साथ जाओ, ये नहीं कि बस कुछ लोग आते हैं और मैं पूछती हूँ डायलॉग आता है, बोलते नहीं आता आप बता दो. तो अगर आप एक्टर हो तो यार हीरो जैसा दिखो ना, अगर हीरो जैसा दिख रहे हो तो हीरो जैसा डायलॉग बोलो. प्रिपेयर योर स्क्रिप्ट, माइंड से प्रिपेयर होना बहुत ज़रूरी है. सो कंट्रोल होना चाहिए आपको आपकी बॉडी पर, आपके माइंड पर, आपकी जुबान पर, आपकी स्माइल पर, क्योंकि स्माइल कब कहाँ करनी है आपको पता होना चाहिए. दुश्मन के आगे जब जब स्माइल करोगे तो मज़ा आ जाता है. ओके मैम, एज यू आर अ कास्टिंग डायरेक्टर, सो व्हाट आर द हैबिट्स ऑफ यू नो लाइक इफ यू आर टेकिंग द ऑडिशन, सो व्हाट आर द हैबिट्स ऑफ दोज पीपल दैट इरिटेट्स अ लॉट टू अ कास्टिंग डायरेक्टर? रीटेक या कि अभी नहीं होगा. नहीं वर्ड तो आपके डिक्शनरी में होना ही नहीं चाहिए कि ओके वन ट्राई दैट्स फाइन, बट जो कॉन्फिडेंस आप अब दिखाते हो कि आने का ऑडिशन पे, वो कॉन्फिडेंस अगर आपकी एक्टिंग में आ जाए ना बस, क्योंकि फेसेस तो बहुत मिल जाते हैं, फेस बहुत मिल जाते हैं, कमी तो एक्टिंग की आती है. अगर आपकी एक्टिंग में दम है ना, सिलेक्शन से कोई नहीं रुक सकता. अगर आपके अंदर सच में आर्ट है, जैसे ये जगह है आफ्ट, यहाँ पर आर्ट है, आपको आर्ट सिखाई जाती है, इट्स ऑल अबाउट आर्ट. अब हॉस्पिटल में हॉस्पिटल वाली वाइब है, यहाँ आर्ट की वाइब है, सो आप उसको अपने अंदर उतारो. सो जब कोई एक्टर अच्छी एक्टिंग नहीं करता और वो ओवर कॉन्फिडेंस दिखाता है तो मुझे गुस्सा आता है. बट इट्स ओके, मेरा नेचर बड़ा सॉफ्ट है, थोड़ा सा एरोगेंट नहीं है, बट आई एंजॉय. मैम, एनी एडवाइस और एनी मैसेज यू वुड लाइक टू गिव टू द ऑडियंस सिटिंग एंड वॉचिंग यू? येस ऑफ कोर्स, यूथ टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू. आप टाइम की वैल्यू करो, अपने ऊपर काम करो, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाओ, अपनी पर्सनालिटी को बढ़ाओ, अपने ऊपर बिलीव लाओ. सेल्फ बिलीव, सेल्फ लव आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. जो आप बनना चाहते हो, जैसा आप बनना चाहते हो वैसा आप खुद को फील करो. जैसे अगर मैं खुद को एक एक्टर बनना चाहती हूँ तो मुझे शाहरुख जैसा फील करना है, दीपिका जैसा फील करना है. और आप मैनिफेस्ट करोगे कि आप एक्टर हो तो आप एक्टर बन जाओगे. बट गलत रास्ते पे मत चलना, सही एथिक अपनाना, खुद पर काम करो, खुद पे बिलीव करो. जो भी बनना चाहते हो उसको सोशल मीडिया पे ले आओ. यू आर स्टार, पहले खुद स्टार बनो फिर दूसरों को बनाना. सो यू आर फ्रॉम अ फिल्म इंडस्ट्री आई वुड से, सो एनी फेवरेट एक्टर और एक्ट्रेस इन द लिस्ट? या ऑफ कोर्स, पहले के ज़माने में, 90s के ज़माने में सबको शाहरुख बहुत पसंद है. क्योंकि उसका रीज़न ये है, एक्टिंग के लिए नहीं मैं बोल रही, मैं बोल रही हूँ द वे ही रिस्पेक्ट वुमेन, यू नो दैट्स वाई ही शाहरुख खान. वुमेन डिजर्व रिस्पेक्ट. अगर आप एक वुमेन को रिस्पेक्ट दोगे, वो सबको एक मदर की तरह ट्रीट करते हैं, फ्रेंड को फ्रेंड की तरह ट्रीट करते हैं, मुझे वो उनका स्टाइल बहुत प्यारा लगता है. क्योंकि उनको पता है कि औरत लक्ष्मी है, लक्ष्मी खुश होगी तभी लक्ष्मी आएगी, इसीलिए आज शाहरुख खान है. और आजकल तो सबसे अच्छी एक्टिंग तो जो रणबीर कपूर करते हैं, कपूर फैमिली तो ऑब्वियसली, और आलिया इज अ गुड एक्टर, और बाकी तो आप लोगों को पता है, लंबी लिस्ट है. डेफिनेटली मैम. सो लास्टली, हाउ एक्साइटेड आर यू अबाउट द फैशन शो? I am excited because I am a casting director. मुझे शायद कुछ अच्छे फेस मिल जाए और आप में से किसी को मैं चांस दूँ एक्टिंग करने का, मॉडलिंग करने का, और म्यूजिक एल्बम का. मुझे काफ़ी अच्छी मॉडल्स बाहर दिखी तो आई वुड लव टू कास्ट. थैंक यू सो मच मैम, इट वॉज अमेजिंग इंटरेक्टिंग विद यू. यू आर वॉचिंग आफ्टर 24/7. थैंक यू.